हे मित्रों, आपका फिर से स्वागत है। मैं डॉक्टर अभिमन्यु भार्गव, नाड़ी एक्सपर्ट, वेलनेस कोच, आयुर्वेदा कंसल्टेंट। आज बदलते मौसम में होने वाले खांसी, जुकाम, एलर्जी की समस्या पर चर्चा करेंगे। खांसी, जुकाम, एलर्जी क्या है, इसको जानना पहले जरूरी है। बदलते मौसम के उतार चढ़ाव से जठर अग्नि पर प्रभाव पड़ता है। जब जठर अग्नि मंद हो जाती है, यानी खाना पचाने की क्षमता कमजोर और बॉडी की टॉक्सिन को बर्न करने में फेल हो जाती है, जिससे टॉक्सिन शरीर के माइक्रो चैनल्स में जमा होकर कफ, सिर दर्द, बुखार, शरीर में थकान होना, गले में खराश रहना आदि तकलीफें जो है पैदा हो जाती है। खांसी, जुकाम, एलर्जी के मुक्ति के 5 सरल उपाय। उपाय नंबर 1, तुलसी के 21 पत्ते लें, अदरक 7 ग्राम, मग पीपल 3 ग्राम को कूट पीसकर 4 कप पानी में उबालें। जब 1 कप पानी शेष रह जाए, छानकर 15 से 20 ml सुबह, दोपहर, शाम सेवन करें। उपाय नंबर 2, अजवाइन 2 चम्मच लें, उसको भूनकर पोटली बना लें। दिन में 1 से 2 बार सूंघें। उपाय नंबर 3, गले के बैठने में खराश होने पर 1 गिलास दूध लें, उसमें आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच देसी घी दिन में 1 बार अवश्य सेवन करें। उपाय नंबर 4, 1 गिलास गर्म पानी में आधा चम्मच सेंधा नमक डालकर गरारे करें। उपाय नंबर 5, इम्यून पावर और ताजगी बढ़ाने और थकान मिटाने के लिए सुकून हर्बल टी का नियमित सेवन करें। जो लोग पुरानी से पुरानी खांसी, छींके, जुकाम, एलर्जी की समस्या से जूझ रहे हैं, वो लोग नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर मदद ले सकते हैं। अपने सगे संबंधियों एवं आसपास के लोगों की मदद के लिए जरूर शेयर करें। भार्गव आयुर्वेदा संस्थान नाड़ी जांच के आधार पर शुद्ध, साइड इफेक्ट फ्री आयुर्वेदिक इलाज प्रदान करता है। हमें अधिक जानने के लिए हमारी वेबसाइट पर विजिट करें www.bhargavayurveda.com। सुकून हर्बल टी को खरीदने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।